ओ सतगुर प्रसाद अथ श्री मद भागवत जी का कथा गोकरण की शर्मा अध्याय पूछना नारद मुनि का संत कुमार जी से भागवत सविता जग की विधि और कहना संत कुमार जी का नारद जी ने संत कुमार जी से पूछा हे महाराज सप्ताह जग भागवत प्राण सुनने की विधि बतलाइए कि कौन कौन वस्तु इसमें चाहिए और किस तरह से यह करना होता है संत कुमार जी बोले ए बात तुमने तो बहुत अच्छी पूछी है अब चेत लगा कर सुनो इस सपताह जग के बीच महीने पादरों कुहन का के सुनना बड़ा पुण्य है सिवाय इसके जब इच्छा होए और कोई पंडित ब्यास जी अच्छे मिल जावे तब समय शुभ कर्म करना किसी समय मना नहीं है पर जो कोई सप्ताह जग सुनने की इच्छा करे उसे चाहिए कि अच्छा मुहूर्त तो पूछकर अपने इष्ट मित्रों को कहला भेजे कि हमारे वहां सप्ताह जग होगा आप लोग भी सुनने वास्ते आना और जो लोग बिरकत हों में उनको भी इस जग में बुलाना चाहिए उनको भी बुलाना उचित है और जो स्थान घर में या बाग, या तीर्थ पर अच्छा हो वो तो कथा सुनने वास्ते ठहराने और उस जगह चांदनी और केला बंधनवार आदि हरे अच्छी तरह अलंकृत करवा में जिस तरह विवाह आदिक और जग में तैयार करते हैं और व्यास जी के बैठने को बहुत अच्छा ऊंचा सिंहासन रखवा में और वैष्णव लोगों को जो कथा सुनने आने उनके वास्ते पृथक पृथक आसन विषवा में और प्रातः समय में व्यास जी को कथा बातनी आरंभ करें और श्रोता लोग स्नान और संध्या करके कथा होने से पहले वहां आवे और कथा सुने और पहले दिन मुख्य मालक कथा सुनने वाले को गणेश जी की पूजा करनी चाहिए जिसमें बीच सप्ताह जग के कोई बेगना ना हो और एक ब्राह्मण विद्वान को ष्ण सह नाम का वर्ण सात दिन के वास्ते लेकर दे बैठा देना उचित है क्यों ब्राह्मण सालग्राम की पूजा और विष्ण सहसर नाम का पाठ करके एक एक नाम लेकर ठाकर जी पर तुलसी दल चढ़ाने और मुख्य चरोता पहले दिन पूजा ब्यास और पोथी श्रीमद भागवत जी की सच्चे मन से जब्त भेट करे उपरंत हाथ जोड़कर कहे हे ब्यास जी आप शाख्यात श्री कृष्ण महाराज और सुखदेव जी का स्वरूप है मुझे अपना दास समझकर श्रीमद भागवत जग आरंभ करके मेरी इच्छा पूर्ण कीजिए जब जी कथा कहे तब मन अपना संसारी काम में ना लगावे और कथा सुनने उपरांत परमेश्वर का भजन भी उस सभा में करना चाहिए और चार घड़ी दिन रहे तक कथा सपता जी सुना करे और ब्याह जी को भी उचित है कि जल्दी ना करे अच्छी तरह समझा कर कहे जिससे सब किसी को समझ आए जावे दोपहर को दो घड़ी वास्ते सप्ताह कथा सुनना बंद करके कुछ दूध या फल ब्यास जी और श्रोता लोगों को ਖਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਏ ਔਰ 7 ਦਿਨ ਜਬ ਤੱਕ ਸਪਤਾਹ ਜਗ ਸੰਪੂਰਨ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਬ ਤੱਕ ਸਰੋਤਾ ਲੋਕੋ ਕੋ ਏਕ ਵਾਰ ਸੰਧਿਆ ਸਮੇ ਭੋਜਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ ਕਦਾਚਿਤ ਕੇਵਲ ਫਲ ਕਾ ਜਾਂ ਦੁੱਧ ਕਾ ਔਰ ਘੀ ਖਾ ਕਰ ਸਾਤ ਰੋਜ ਤੱਕ ਰਹਿ ਜਾਵੇ ਤੋ ਔਰ ਅਧਿਕ ਪੁੰਨ ਹੈ निराहार हार ना रहे और कुछ खा लेना चाहिए सिवाय इसके सात दिन तक ब्रह्मचर्य रहना और स्त्री से भोग न करना चाहिए और पृथ्वी पर सोना पत्तल में खाना श्रोता लोगों को उचित है और सात दिन तक दाल और शहद और बासी आना और बैंगन और तरबूज और मसूर और मेथी और उड़द प्याज और लहसन और मूली और गाजर और कोंद्रा ना खावे और अधिक भोजन ना करे जिससे आलस आ जब तक सप्ताह कथा सुने ਤਬ ਤੱਕ ਕਰੋ ਉਹਦਾ ਝਗੜਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਕੀ ਚੁਗਲੀ ਔਰ ਨਿੰਦਾ ਨਾ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਏ ਇਹ 7 ਦਿਨ ਮੇ ਕੋਈ ਇਸਤਰੀ ਰਜਸ ਵਾਲਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੋਂ ਕਥਾ ਨਾ ਸੁਨੇ ਔਰ ਮਲੇਸ਼ ਆਦਿਕ ਅਸੁਧਾ ਆਦਿ ਸਫਾ ਕਥਾ ਕੇ ਆਨ ਕਰ ਨਾ ਬੈਠੇ ਉਹਨਕੇ ਸੁਣਨੇ ਕੀ ਇੱਛਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਦੂਰ ਬੈਠ ਕਰ ਸੁਨੇ ਹੋਰ ਸ਼ਰੋਤਾ ਲੋਕੋ ਕੋ ਸੱਚ ਬੋਲਣਾ और दया रखना उचित है बीच कथा के शोर करना ना चाहिए इस तरह सप्ताह कथा सुनने से बड़ा फल होता है कोई भी स्त्री ने केवल पांच होकर या ऐसी होवे कि एक बार उसका लड़का होकर फिर दूसरा पालना हो या जिसका गर्भपात हो जाता है वो चित्त लगाकर कर जग को सुने तो उसको संतान की प्राप्ति हो जाती है अतः इस कथा सुनने के प्रताप से सबका मनोरथ पूर्ण होता है और प्रतिदिन कथा सुनने अपरात तुलसी दल और प्रसाद सब श्रोताओं को दे देना चाहिए जब कथा संपूर्ण हो जावे तब आठवें रोज सप्ताह संपूर्ण होने का होम दसव स्कंद के श्लोक या गायत्री मंत्र न ओहूति देकर अच्छे अच्छे पदार्थों न ब्राह्मणों को भोजन करावे और अपने समर्थ भारत द्रव्य और वस्त्र अरबूकन और गऊ और पृथ्वी और वर्त नादिक व्यास जी को देकर सच्चे मन से पूजा करके उनको विदा करना चाहिए इस कथा के सुनने से अर्थ धर्म काम मोख चारों ही पदार्थ मिलते हैं इतनी बात कहकर संत कुमार जी बोले हे नारद मुनि जी तुम्हारी सुनने की इच्छा है तो हम दूसरा प्रायण कहें नारद जी ने कहा धन्य मेरे भाग इसमें क्या उत्तम है इससे क्या उत्तम है जब संत कुमार ने दूसरा प्रायण आरंभ किया वहां सब की शिर कर बैठे तब सुखदेव जी महाराज भी तीर्थ यात्रा करते हुए वहां पर आए तो संत कुमार आदिक ने सुखदेव जी को देखकर बड़े आदर से आसन पर बैठाला उस समय सुखदेव जी सप्ताह जग की तैयारी देखकर सब श्रोताओं से बोले कि तुम इस कथा को चित्त लगाकर सुनो यह कथा भेद रूपी बृष का फल है संसार में दूसरे फल जो होते हैं उनमें गुठली और शिलका होता है और इस फल में अमृत रूपी रस भरा है इसलिए यह अमृत बार बार पीना चाहिए इस कथा को श्री नारायण जी ने इस कथा को श्री नारायण जी ने ब्रह्मा जी से कहा और ब्रह्मा जी ने नारद मुनि जी को बतलाया नारद मुनि जी ने बेद हमारे पिता से कहा वो ब्यास जी ने मुझे पढ़ाया और मैंने राजा परिषद को सुनाया सो ए श्रीमद भागवत अठारो प्राणों से उत्तम है साधु वैष्णव को परम तन यही है लोक में तपस्या और ब्रह्म लोक में ब्रह्मा और कैलाश में महादेव वैकुंठ में लक्ष्मी जी इस कथा को गावती है जिस समय सुखदेव जी श्रोता लोगों से ये बात कह रहे थे उस समय वैकुंठ नाथ ब्रह्मा जी और महादेव इंद्र और वर्ण और कुबेर देवता प्रहलाद भगत आदिक भक्तों को साथ लेकर सप्ताह जग में आए उनको देख कर जित लोग उस सभा में बैठे थे सबों ने उठकर डंडोत की और जय जयकार किया और नारद मुनि मारे हरक के नाचने और गाने लगे प्रहलाद जी करताल बजाने लगे। और उदव भगत मंजीरा और राजा इंद्र मृदंग बजाने लगे उस समय नारायण जी त्रिलोकीनाथ नाथ ने सब किसी को अपने प्रेम में लीन देखकर उसे कहा जिसके मन में जो इच्छा है सो वरदान मांगे तब नारद आदिक कहा हाथ जोड़ के बोले आपके दर्शन हमको प्राप्त हुए इससे अधिक कौन बात है जो मांगे अपने चरणों की भक्ति हम लोगों को दीजिए शाम सुंदर यही वरदान सबको देकर वहां से अंतर ध्यान हो गए और सप्ताह जाकर दूसरा संपूर्ण हुआ इतनी कथा सुनकर सुनकर आधिक अठासी जा रखी शुरू ने सूत जी से पूछा कि सुखदेव महाराज ने ये कथा राजा परिषद को कब सुनाई और गोकर्ण और संत कुमार जी ने कब कही थी इसका हाल बदलाई है सूत पौराणिक ने कहा जब श्री कृष्ण जी महाराज द्वारकापुरी से बैकुंठ को पधारे उसके 300 सौ वर्ष उपरांत भाद्रो महीना नौमी के दिन सुखदेव महाराज ने कथा राजा परिषद को सुनाना आरंभ किया था और सात दिन में वो पारायण संपूर्ण हुआ उसके 200 वर्ष पीछे गोकर्ण ने सप्ताह कथा सुनी थी उसके 300 वर्ष बीते संत कुमार जी ने नारद जी को सुनाई सो कथा हमने तुमसे वर्णन की है ए अमृत रूपी कथा आदर और प्रेम करके जो सुनेगा और पढ़ेगा उसको सब फल मिलते हैं इति श्री गोकर्ण महात्मा सपूर्ण शुभम